हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप हरे मटर को स्टोर करके कैसे रख सकते हैं जो आपको सालों साल चलते हैं। तो उसके लिए आपको जो है कि एक प्लास्टिक चाहिए जिप वाली, जिसमें आपको जो है कि एयर टाइट रहे, बिल्कुल भी हवा ना जाए। या फिर आप जो नमकीन नवरत्न नमकीन की थैली आती है, आप उस पर भी स्टोर कर सकते हैं। तो यहाँ पे पहले हरे मटर को आपको छील लेना है। छीलने के बाद आपको इसमें डाल देना है प्लास्टिक पे। प्लास्टिक डालने के बाद उसको अच्छे से जिप को बंद करना है, लॉक करना है कि हवा बिल्कुल भी ना जाए। उसके बाद आपको जो है कि उसको फ्रीजर में रखना है, फ्रीजर में स्टोर करके। तो दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब